नमस्कार दोस्तों, आरपीसी गाइडेंस चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आरवीएनएल जूनियर असिस्टेंट कमर्शियल असिस्टेंट एग्ज़ाम 2021 में टाइपिंग टेस्ट की डिटेल्स के बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और इसमें आपको कुछ जानकारी मिलेगी। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो ये सवाल हमारे सामने आता है कि टाइपिंग का टेस्ट आखिर होगा कब? आखिर कब आरवीएनएल रिजल्ट जारी करेगा और टाइपिंग टेस्ट के लिए हमें बुलाया जाएगा? इसके बाद दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा सवाल हमारे सामने ये आता है कि रिजल्ट आने के बाद में टाइपिंग के लिए हमें कितना टाइम दिया जाएगा? और तीसरा सवाल ये हमारा होगा कि पिछली बार क्या प्रोसेस रहा था, मतलब जब 2018 में वैकेंसी आई थी तो टाइपिंग के लिए कितना समय दिया गया था, रिजल्ट कितने दिनों बाद आया था और बीच में कितना समय दिया गया। दोस्तों, अगर हम 2018 में हुए आरवीएनएल जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम की बात करें तो दोस्तों उसका एग्ज़ाम जो है वो 4 और 5 जुलाई 2018 को हुआ था, जिसके टाइपिंग टेस्ट 23 और 24 सितंबर 2018 को हुए थे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि फेज़ 2 कंप्यूटर टेस्ट जो है वो 23 और 24 सितंबर 2018 को हुए थे और ये ईच जो है 25 मार्क्स के हुए थे और टोटल जो है ये 50 नंबर के हुए थे। दोस्तों, ये जो जानकारियाँ हैं ये मैंने गूगल से निकाली है, तो आप भी चाहें तो वेबसाइट पर जाके विभाग की या गूगल पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि 2018 में एग्ज़ाम कब हुआ था और टाइपिंग के लिए टेस्ट कब हुआ था। दोस्तों, अगर हम 2018 के ओवरऑल रिजल्ट के डिक्लेरेशन की बात करें तो रिजल्ट रिलीजिंग डेट जो थी पिछली बार वो 13 दिसंबर 2018 थी। जो एग्ज़ाम हमारे 4 और 5 जुलाई 2018 को हुए थे उसकी टाइपिंग हमारी सितंबर में हुई थी और इसका फाइनल रिजल्ट जो था वो हमारा 13 दिसंबर 2018 को प्राप्त आया था। आइए दोस्तों, इस बार अब हम ये देखते हैं कि इस बार जो आरवीएनएल ने जूनियर अकाउंटेंट के एग्ज़ाम करवाए थे। दोस्तों, मैं जूनियर असिस्टेंट की नहीं, जूनियर अकाउंटेंट की बात कर रहा हूँ, जिसके एग्ज़ाम जूनियर असिस्टेंट से पहले हो गए थे। दोस्तों, इस बार जो 18 और 21 सितंबर 2021 को जूनियर अकाउंटेंट के एग्ज़ाम हुए थे उसका रिज़ल्ट जो है हमारा वो 6 दिसंबर 2021 को आया था। दोस्तों, 2018 की हमने अभी प्रोसेस देखी। अब हम बात करते हैं कि टाइपिंग टेस्ट जो है 2021 में हमारा कब हो सकता है। तो दोस्तों, हमने पहले देखा कि 4 और 5 जुलाई 2018 को हमारे पिछली बार जूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम करवाए गए थे और उसकी जो टाइपिंग है वो 23-24 सितंबर 2018 में कराई गई थी। जो और फाइनल जो रिजल्ट है दोनों मिलाकर वो 13 दिसंबर 2018 को आया था। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि इस बार हमारे एग्ज़ाम जो है वो 8 नवंबर से लेकर 14-15 नवंबर तक हुए थे। तो इस बार क्या हो सकता है दोस्तों कि 2 महीने, डेढ़ 2 महीने माने तो लगभग दिसंबर जनवरी, तो अभी हमारा दिसंबर चल रहा है और जनवरी, तो हो सकता है कि दिसंबर एंड और जनवरी के स्टार्ट में, मतलब कि जनवरी के फर्स्ट वीक तक हमारा जो है टाइपिंग के लिए टेस्ट हो सकता है। उसका मतलब रिजल्ट आ सकता है हमारा सीबीटी टेस्ट का। अब हम दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि रिजल्ट आने के बाद टाइपिंग के लिए कितना टाइम हमें दिया जाएगा। तो दोस्तों, रिजल्ट आने के बाद में हमें टाइपिंग के लिए लगभग 5 से 7 दिन दिए जा सकते हैं कि रिजल्ट आने के बाद में लगभग 4-5 दिन बाद की जो है हमारी डेट्स आएगी टाइपिंग के लिए, जो हमारे टाइपिंग सेंटर पे होगी। दोस्तों, पिछली बार के प्रोसेस के बारे में मैं एक बार आपको वापस बता देता हूँ। मैंने आपको पहले जो ऑफिशियल चीज़ें थी वो बताई है, अब मैंने उसको जो समराइज़ कर रखा है उसके बारे में आपको बता देता हूँ कि एग्ज़ाम डेट जो थी वो पहले 4-5 जुलाई 2018 थी। टाइपिंग टेस्ट की डेट्स जो थी वो 23-24 सितंबर 2018 थी और जो फाइनल रिजल्ट था वो 13 दिसंबर 2018 को आ गया था। उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और ज्वाइनिंग की प्रोसेस स्टार्ट हुई थी। दोस्तों, नेक्स्ट हमारा एक सवाल उत्पन्न होता है कि कीबोर्ड जो है वो कौन सा होगा। बहुत से बच्चों का ये सवाल आता है कि कीबोर्ड होगा या मतलब किस टाइप का कीबोर्ड होगा। दोस्तों, जो नॉर्मल हमारा डेस्कटॉप कंप्यूटर होता है और जो नॉर्मल सामान्य हमारे कीबोर्ड होते हैं वैसा ही हमारा कीबोर्ड होगा। दोस्तों, इसके बाद में हमारा एक ही बात होती है कि हिंदी और इंग्लिश में एग्ज़ाम अलग अलग होगा या एक साथ होगा। बहुत से बच्चों का ये कन्फ्यूजन है कि एग्ज़ाम साथ में होगा इसका या अलग ले लिया जाएगा, तो उसके बारे में बता देते हैं कि दोनों टाइपिंग टेस्ट जो है हमारे वो एक ही दिन होंगे और एक ही सेंटर या एक ही लैब में होंगे, एक साथ होंगे। हो सकता है कि हिंदी और इंग्लिश के बीच में थोड़ा गैप दे दिया जाए, पर होंगे दोनों एक ही दिन और एक साथ ही होंगे। दोस्तों, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि टाइपिंग में सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ होगा। ये बहुत सारे बच्चों का सवाल है, बहुत सारे साथी हमारे जानना चाहते हैं कि सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ होगा। तो दोस्तों, अंग्रेजी टाइपिंग के लिए तो प्रचलित जो फ़ॉन्ट होते हैं, नॉर्मल जो हमारे फ़ॉन्ट होते हैं कंप्यूटर के अंदर, उनका इस्तेमाल किया जाएगा और हिंदी की टाइपिंग के लिए देवलियास 010 फ़ॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा। दोस्तों, पिछली बार जब
ये टाइपिंग का टेस्ट हुआ था तो इस प्रकार के फ़ॉन्ट्स का इस्तेमाल किया गया था। हिंदी के लिए डेवलियास और इंग्लिश के लिए कोई भी प्रचलित फ़ॉन्ट जो वहाँ अवेलेबल होगा सेंटर पे। आइए दोस्तों, अब हम जानते हैं कि टाइपिंग टेस्ट में एफिशिएंसी टेस्ट क्या होता है। दोस्तों सबसे ज़्यादा यही सवाल आ रहा है कि टाइपिंग टेस्ट में एफिशिएंसी टेस्ट क्या होता है। इसके बारे में हम कंप्लीट जानकारी प्राप्त करते हैं। दोस्तों मैं आपको दक्षता परीक्षा और गति परीक्षण दोनों के बारे में जानकारी दे देता हूं। दोस्तों गति परीक्षण के अंदर हमारे अभ्यर्थियों को दोनों भाषाओं में प्रश्न पत्र पैराग्राफ को है लाइन वाइज प्रदर्शित किया जाएगा और उक्त परिच्छेद को लाइन वार ही टाइप करना होगा। मतलब हमारे को एक पैराग्राफ दिया हुआ होगा दोस्तों, जिसको हमें लाइन वार है ना टाइप करना होगा हमारे जो भी टाइपिंग सॉफ्टवेयर वहाँ पे अवेलेबल होगा उसके अंदर। और इंग्लिश के अंदर जो ये हमारा पैराग्राफ है 500 शब्दों का होगा और हिंदी के अंदर ये हमारा 400 शब्दों का होगा। दोस्तों इंग्लिश के अंदर प्रत्येक 100 शब्दों पर 5 अंक दिए जाएंगे और हिंदी में प्रत्येक सही 80 शब्दों पर 5 अंक दिए जाएंगे। इसके बाद में दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि एफिशिएंसी टेस्ट यानी कि दक्षता परीक्षा क्या होती है। दोस्तों इस भाग के अंदर हमारे प्रश्न पत्र सारणी जो है वो स्प्रेड शीट के अंदर दी जाएगी, जिसके अंदर हमारे को आंकड़ों का टंकण यानी कि डेटा एंट्री एवं दो सूत्र संयोजन करते हुए सामान्य कार्यालयोपयोग आधारित प्रश्नों जैसे कि योग औसत प्रतिशत आदि की गणना करना। मतलब दोस्तों हमारे को हो सकता है कि एक्सेल की कोई स्प्रेडशीट जो होगी उसके अंदर हमारे को योग यानी कि जोड़ बाकी औसत और प्रतिशत आदि की गणना करनी होगी। और इसके लिए हमारे दोस्तों दोनों लैंग्वेजेस प्रत्येक भाषा के 25 अंक होंगे और इसके लिए हमें 10 मिनट का समय भी दिया जाएगा। जैसा कि दोस्तों हमने ऊपर देखा था पहले वैसा दिया जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ एक बार वापिस। दोस्तों हिंदी के अंदर हमारे गति परीक्षण के लिए 10 मिनट दिया जाएंगे और उसके अंदर 25 अंक होंगे। हिंदी के लिए हमारे दक्षता परीक्षा के लिए 10 मिनट का समय दिया जाएगा और उसके भी 25 अंक होंगे। ऐसा ही इंग्लिश में भी होगा, गति परीक्षण के लिए 10 मिनट और उसके अंक होंगे 25। और अंग्रेजी के दक्षता परीक्षा के लिए हमारे 10 मिनट होंगे, उसके लिए होंगे हमारे अंक 25। दोस्तों ये इस प्रकार हमारे सारे सभी मिला करके 40 मिनट और 25 और 25 50 और 50 100 तो 100 अंकों की हमारी टाइपिंग का टेस्ट होगा, जिसको हम ये 40 और 60 के इसके अंदर मैच ऐड करके और इसके बाद फाइनल कट ऑफ निकाली जाएगी। इसके बाद में दोस्तों मैं आपको अन्य कुछ दिशा निर्देश हैं उनके बारे में भी बता देता हूँ। दोस्तों अंग्रेजी टाइपिंग के लिए जो है हमें प्रचलित फ़ॉन्ट जो है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था उसका प्रयोग किया जाएगा। हिंदी के लिए डेवलियास का प्रयोग किया जाएगा और अभ्यर्थी को जो है वो चारों जो प्रश्न पत्रों यानी कि चारों जो टेस्ट है वो दोनों भाषाओं की गति और दोनों भाषाओं का दक्षता परीक्षा वो दोनों चारों देना अनिवार्य है, नहीं तो उसको अनुत्तीर्ण माना जाएगा। मतलब कि आप ऐसा नहीं कर सकते कि खाली हिंदी की टेस्ट दे दो और इंग्लिश के ना दो ये सोच के कि मेरे को हिंदी की आती है। आपको चारों टेस्ट देने होंगे, दोनों लैंग्वेजेस के देने होंगे, तभी आपको आगे क्वालिफाई माना जाएगा। दोस्तों टाइपिंग टेस्ट डिटेल्स और एफिशिएंसी टेस्ट के बाद एफिशिएंसी टेस्ट क्या होता है जाने के बाद में आप लोगों के ये और भी जो सवाल हैं उसको भी मैंने वीडियो में इंक्लूड किया है, सभी सवालों को इंक्लूड किया है। दोस्तों एक सवाल मन में आता है कि टाइपिंग नहीं आती है तो हम क्या कर सकते हैं दोस्तों। और इसके अलावा एक सवाल आता है कि टाइपिंग की तैयारी को शुरू कैसे कर सकते हैं, अगर बिल्कुल टाइपिंग नहीं आती तो कैसे शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि टाइपिंग नहीं आती तो क्या करें। दोस्तों अभी भी रिजल्ट आने में और जो टाइपिंग टेस्ट के एग्ज़ाम होने में 1 महीने के लगभग या 15 दिन के लगभग तो समय हमारे पास बचा हुआ है। तो हम चाहें तो कम से कम अगर हम टाइपिंग की जो स्पीड का टेस्ट नहीं कर सकते तो हम कम से कम एफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी तो कर ही सकते हैं। जैसे कि जोड़ बाकी गुणा और ये सब जो सामान्य कार्यालय उपयोगी चीज़ें होती है इनको करने, जैसा मैंने आपको अभी पहले वीडियो में थोड़ी देर पहले बताया था। तो हम उनकी प्रैक्टिस तो 10 से 15 दिनों में आराम से कर सकते हैं और उसके अंदर हम दोनों लैंग्वेजेस के अंदर सेम रहेगा। बस लैंग्वेज थोड़ी बहुत हमारे को आनी चाहिए टाइप करनी, तो उसके हमारे को 25-25 नंबर आराम से हम ला सकते हैं। बाकी स्पीड टेस्ट में तो दोस्तों प्रैक्टिस हम जितनी करेंगे उतना ही हमें फ़ायदा होगा। तो अभी से अगर हम प्रैक्टिस करें टाइपिंग की तो रिजल्ट आने तक और टाइपिंग टेस्ट तक हमारी ठीक ठाक स्पीड तो हो ही जाएगी। इसके बाद में दोस्तों टाइपिंग की तैयारी अभी शुरू कैसे करें जैसे किसी ने पहले नहीं की। तो दोस्तों इसका मैं आपको यही एक जवाब दे सकता हूँ कि आप अभी से अगर रोज़ थोड़ा थोड़ा टाइपिंग करें और धीरे धीरे टाइपिंग के अपने समय को बढ़ाते जाएं। जैसे अभी शुरू करें आधे घंटे से, दो पहले इंग्लिश की और बाद में हिंदी से। तो दोस्तों आप आने वाले 10-15 दिनों में धीरे धीरे अपने टाइपिंग के समय को बढ़ाकर अपनी टाइपिंग की स्पीड और एफिशिएंसी दोनों को बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों मेरा आपको इस सुझाव यही रहेगा कि आप पहले एफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी करें अगर आपको टाइपिंग नहीं आती है तो। दोस्तों जो भी इसके अंदर मैंने डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको बताए हैं और अधिक जानकारी है उन उसकी जो टेलीग्राम है वगैरह है इन सब की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपके पास लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स हम सबसे पहले पहुंचा सके। दोस्तों मैं आरबीएनएल की जूनियर असिस्टेंट और कमर्शियल असिस्टेंट एग्ज़ाम और राजस्थान में आने वाले दूसरे बड़े एग्ज़ाम्स की
को पूरा कवर अप कर रहा हूँ, और जो भी अपडेट्स वगैरह आते हैं या जो भी आपके सवाल उत्पन्न होते हैं उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें चैनल को। आप लोग वीडियोस बहुत सारे जने देखते हैं, 5 से 7 हज़ार जन देखते हैं, पर सब्सक्राइब आप नहीं कर रहे हैं दोस्तों। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इससे आपका ही फ़ायदा होगा। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे प्लीज़ लाइक करें, और इसको अपने दोस्तों के साथ जो भी आरवीएनएल एग्ज़ाम की तैयारी कर जिन्होंने भी आरवीएनएल एग्ज़ाम दिया है या राजस्थान की किसी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उनको भी, अपने दोस्तों को भी ये शेयर कीजिए। दोस्तों, आपने यहाँ तक वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।